तुमसे कहती देश से हम कहा रोटी खाई लो फिर के वीडियो बना मैं बैठी परी कहते सुनती नहीं करो। अरे तुम वीडियो बनाओ, हम रोटी नहीं खाई। रोटी का ना खाई हो? अरे हम रोटी खा ले तो फिर हमें भूख नहीं लगती। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? जाले टापी और 9 साल चालू हुई गो है जब टापी खाई पूरा साल हमसे कहते मीठो ही मीठो बोलियो। देखो साफ सीधी बात, तुम चाहो मैं टापी खवाबो या फिर हमें मिठाई में बोल दो, लेकिन हम बुली हुई से जैसे हम पहले बोलते हैं। लेकिन 1 सेकंड। कहाँ बाजार है जाता? हाँ बाजार है जाता। तो ले जा मेरे सौदा ले आइयो। लेकिन 1 सेकंड। टिक्की पकौड़ी मिर्चा समोसा चाउमीन बर्गर मोमोज जो ये तो सब कौन खाई? हम खाई और कौन खाई? ये तो दर की भैंसी ना खा जाए तो तुम खाई हो। अच्छा तुम अपने आप को बहुत होशियार समझती रहती तो हमारे एक सवाल जवाब दियो। जा मैं का कोई खाने वाली बात है तो हम है होशियार, तुम कोई सवाल पूछो तुम तो जवाब दें। अच्छा तो बताओ एक आम के पेड़ में 5 केला लगे और उसमें हमने 4 अंगूर तोड़ ले तो उस पेड़ में कितने संतरा बचे? बरात के बाद मेरो एक ही सपन हो कि घरवाली हमसे बाबू बाबू कही करो, लेकिन बा कहा थी का? लेकिन 1 सेकंड। ओ लल्लू के पापा का खाइए आज का बना मैं? गजब बेइज्जती है। लेकिन 1 सेकंड। नहीं आज अम्मा से क्या बात हो गई भाई? कहती है अपनी बहू को समझाई लियो। का है उनने तुम्हें कछू नहीं बताओ? अरे उनने हमें कछू नहीं बताओ, तुम तो बताओ बात का बनी। अरे कछू ना बर्तन धो तो बैठे ही है तो मम्मी बोली गई बहू तुम्हारे कोई काम करते ढंग से नहीं होती गो, तुम्हारी तरीका है तुम चुटकी में काम करते। फिर का वो फिर मैंने मम्मी दिखाई एक चुटकी संजा के बजाय दो करे सवेरे के बजाय दो करे काम हुई जी करे तुम खुद ओहो हमें लगा जो इंस्टाग्राम चला तो मेरी आंखें खराब हुई जाए, अब हमें लगे जो बंद करने पड़ी। अरे बंद कर दे जा तो सबसे बढ़िया बात। अब तक जो हम कब को बंद कर देते हैं लेकिन जाको ढक्कन नहीं मिलते। आज हम तुम्हें चैलेंज करते तुम उस रूम में कब नहीं जा सकता। ऐसा कौन सा रूम है जिसमें जा नहीं सकत? मशरूम। अगर मेरी बस चलती तो हम तुम्हें हर जगह घुमाई देते। तो फिर घुमाओ तो काहे ना? तुम्हें का पता ना मेरे तीर बस नहीं है, अगर बस होती तो घुमाई देते। आए जाओ हम कहा सुनती तुम? अब कहीं बता चुनाव बता 2 चरण में हुई बहुत तो हुई है ये 2 चरण। कैसे का? पहले भाई हर के चरणन में हुई और फिर हर के उनके चरणन में हुई। हाय तुम्हें जा पता ऐसा कौन सा गेट हुआ जिसमें जा ही ना सकत? तुम्हें जो नहीं पता कॉल गेट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 सबर करो। अले 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 हैं पूरे। लेकिन 1 सेकंड। कहाँ का जाता हुआ ठंडा में? तुम्हारा कते घरे कते पाँव नहीं रोकते ही गो। अच्छा कहूँ कि जाता है तुम्हें का? तुम रोकर वाली हो कौन? तुम्हारी घर वाली। ये फंस गया। आए तुम हमें जा बताओ मोहब्बत और शादी में का अंतर होते? मोहब्बत और शादी में अंतर? हाँ देखो मोहब्बत होती है बस यात्रा और शादी होती है हवाई यात्रा। कैसे का? आदमी तंग आए कि बस से तो उतर सकत लेकिन विमान से ना उतर सकत। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? अभी मजा आएगा ना। ले गदी हलवा। का अरे गजर हलवा। मौत को छू के टक से वापस आ सकता। अरे यार तो का हुई तुम जिस लड़की की देखने के बाकी लंबाई ज्यादा है
तुम्हारी भाभी की तो लंबाई 6 फुट है। लेकिन मेरी लंबाई तो 5.5 फीट है। हम तुम्हारी जबान सहित बात कर रहे हैं। अरे तुमने अपनी भाभी से बात नहीं करी? हमने नहीं बात हो तो करी, उनको 2-3 ना फोन हुआ हो। काहे का वो कर लेती बात? काहे का बे अपनी दे रात दूसरे की सुनती ही नहीं। ले तुम्हारी भाभी लाइन है भाई। जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे, तुम दिन को कहो रात तो हम रात कहेंगे। अच्छा सही बात। हाँ और कौन मुंह लगी ही तुम्हारे? गजब बेइज्जती। सेब खाइयो का? हम सेब नहीं खाई। हाँ सही बात है, तुम सेब कहाँ खाइयो? तुम तो मेरा दिमाग खाता करे। चाय पियो तुम? तुम्हें क्या पता ना हम चाय नहीं पिए था। अरे हम उनकिन से पूछ ले, तुम चाय कहाँ पीती? तुम तो मेरा खून पीती करो। तुम्हें जब ये खांसी आएगी तो ये सिरप नहीं ला सकते हो मेडिकल बत्ते। अरे अबे पैसा नहीं है, जब पैसा हो जाए तो ले ही जाए। पैसा हम दे दिए, सिरप ले आवो जाए। अब जब तुम पे हो जाए तो मेरा दे दियो। लेकिन 1 सेकंड ले आओ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तुम लिंटर पका करने जाता, हमने तुम्हें पैसा दे खांसी के सिरप लाने के लिए मेडिकल बत्ते तुम ले आए। ले आए कहाँ है देखा है? और अभी तो रुको। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं।